हेलो मिस्टर बिट्टू, प्लीज पिक अप द कॉल। बिट्टू जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है बिट्टू जी। आप जहाँ भी कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर बिट्टू, प्लीज पिक अप द कॉल। जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी बिट्टू जी। आप जहाँ भी कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर बिट्टू, प्लीज पिक अप द कॉल।